गुड मॉर्निंग गाइस। तो हम आए थे ऋषिकेश और अभी हमने स्टे ले रखा है यहाँ पे सामने वाले होटल में। और भाई सारे सुबह सुबह उठ गए हैं, ये रहे सारे भाई। और हम जा रहे हैं राफ्टिंग के लिए भाई। हम जा रहे हैं राफ्टिंग के लिए जा रहे हैं यार। आप ज्यादा ना पढ़े लिखे मत बनो, होशियार मत बनो भाई। मैं पढ़ा लिखा जो मैंने गाइस हमारी बोट लोड हो चुकी है, बंदे रेडी हो चुके हैं गाइस। बस हम जाने के लिए रेडी हैं, बाकी ऑल सेट। भाई हम गाड़ी में बैठ चुके हैं, अब हम जा रहे हैं सारे राफ्टिंग के लिए। तो गाइस यहाँ से हमें टाइम लग जाएगा मिनिमम 1-1.5 घंटा। अभी 1-1.5 घंटा लगेगा। मैं ऊपर तक पहुंच रहे हैं, शिवपुरी से राफ्टिंग स्टार्ट होगी। अबे ओ दिवाली की फुलझड़ी जला डालूंगा अभी। कहाँ से हो भाई? तो भाई हम लोग जा रहे हैं शिवपुरी, वहाँ से राफ्टिंग स्टार्ट होगी। तो हमारे साथ 2 जने भी और हैं। मेरठ के पास है भाई है, वो भाई है, भाई है हमारे साथ। सहारनपुर की गर्लफ्रेंड थी मेरी। और अभी जाके मैं आपको दिखाऊंगा, रास्ता दिखाऊंगा, ठीक है? तो रास्ता दिखाऊंगा मैं। जितने भी कांड होते हैं सारे सहारनपुर में होते हैं। इससे दूर रहो। भाई हमसे साइन करवाया जा रहा है कि कल को अगर तुम्हें कुछ हो जाता राफ्टिंग करते हुए तो हम उसके जिम्मेदार नहीं है। डर गई वो तो डर गई, बहन डर गई, बहन डर गई, बहन डर गई। वो सही में साइन वाइन करवा रहे। हाँ भाई साइन करवा रहे हैं भाई। देखो दोस्तों का नुकसान है भाई, बचा लिए पहली बार आए भी। भाई सारे आ चुके हैं ऋषिकेश, लोकेशन में पहुंच चुके हैं राफ्टिंग के लिए। और सबको लाइफ जैकेट मिल गई है, देखते हैं काम आती है नहीं आती। क्यों भाई मोटे, देखते हैं कैसा लग रहा है? अभी तो पहन लेते हैं। तू समझा? हाँ नहीं तू समझा नहीं। भाई हेलमेट और दे दिया। आज हम पूरे युद्ध में ही जा रहे हैं। ये हमारा हेलमेट है। भाई आ चुके हैं हम सारे ऋषिकेश राफ्टिंग करने के लिए। हम रेडी हो गए हैं, ये देखो। और अब जा रहे हैं, फिर हम आपको दिखाएंगे। भाई इधर भी ये क्या दिखाइयो कौन दे अभी।
चलो तो भाई जो नीचे गिर गया था दोस्त, इसकी बहुत दौड़ के मारी गई है, सांस फूल गई है। क्या कहना चाहोगे? मरवाने वाला वही वो लग जाए, वो गिलास है पीछे, गिलास है पीछे।